प्रश्न 1। भारतीय मुद्रा का नाम रुपया किसने रखा था? डी. शेरशाह। प्रश्न 2। किस वृक्ष को काटने पर बच्चों की तरह आवाज करता है? सी. मैट्रिक। प्रश्न 3। चिकित्सक दिवस किस दिन मनाया जाता है? डी. 1 जुलाई। प्रश्न 4। झीलों की नगरी किस शहर को कहते हैं? उदयपुर। प्रश्न 5। किस पेड़ की लड़की सोने से भी महंगी होती है? बी. लाल चंदन। प्रश्न 6। उगते सूर्य की भूमि किस देश को कहा जाता है? इसका जवाब कमेंट बॉक्स में लिखें।